जो लोग ज्यादा गुस्सा करते हैं उनके अंदर होती हैं ये चार अद्भुत बातें। नंबर 1, जो लोग जल्दी गुस्सा कर जाते हैं उनका दिल अक्सर बहुत साफ और सच्चा होता है, वे दिल में कुछ नहीं छुपाते। नंबर 2, जिन्हें ज्यादा गुस्सा आता है वे अंदर से अक्सर बेहद अकेलापन महसूस करते हैं, उन्हें समझने वाला बहुत कम होता है। नंबर 3, ऐसे लोग सच बोलने में कभी पीछे नहीं हटते, उनकी सीधी बात करने की आदत की वजह से कभी कभी उनके दोस्त कम हो जाते हैं। नंबर 4, जिन्हें जल्दी गुस्सा आता है वे अक्सर दुबले पतले या कमजोर बॉडी वाले होते हैं, क्योंकि उनका मन ज्यादा सोचता है और शरीर पर असर पड़ता है।